बर्पिंग। बर्पिंग का हिंदी अर्थ क्या होता है हम जानेंगे आज के इस छोटे से वीडियो के माध्यम से। बर्पिंग का हिंदी अर्थ होता है डकार, गैस छोड़ना, बेल्च। एग्जाम्पल्स के साथ हम इसे समझते हैं। नंबर 1, बर्पिंग इज अ नेचुरल वे टू रिलीज गैस। बर्पिंग इज अ नेचुरल वे टू रिलीज गैस अर्थात डकार गैस छोड़ने का एक प्राकृतिक तरीका है। नंबर 2, he apologized for burping at the table. He apologized for burping at the table अर्थात उसने मेज पर डकार लेने के लिए माफी मांगी।